हाय व्यूअर्स, दिस इज़ डॉक्टर शामिर अली मेमन। आज हम बात करेंगे मूंगफली पीनट्स के मुतल्लिक, क्योंकि देखा गया है कि कम्युनिटी के अंदर एक बहुत बड़ी मिथ है, शायद मूंगफली सीना ख़राब करती है, बलगम की प्रोडक्शन कराती है या फिर खांसी वगैरह का सबब बनती है। हकीकत में मूंगफली का इन चीज़ों से कोई ताल्लुक़ नहीं है, अनलेस एंड अनटिल अगर किसी को नट से या मूंगफली से एलर्जी ना हो, अदरवाइज़ आप मूंगफली खा सकते हैं। मूंगफली आपके गले के लिए और आपकी मजमूई सेहत के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद होती है। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।